चिकन वर्सेस फिश कौन है बेहतरीन डिश, आइए देखते हैं। तो सबसे पहले जिसे भी चिकन पसंद है वो वीडियो को लाइक करे और जिसे भी मछली पसंद है वो सब्सक्राइब करे। तो सबसे पहले चिकन चाइनीजों ने आज से करीब 10,000 साल पहले खाना शुरू किया था और वही मछली आज से करीब 2 मिलियन साल पहले केन्या के कुछ लोग ने ट्राई किया था। स्क्वाड फिश को दुनिया भर में चिकन का 1600 से भी अधिक प्रजातियां हैं, जबकि मछलियों का 20,000 से भी अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं। स्क्वाड फिश को साइंस के अकॉर्डिंग चिकन पीस में प्रोटीन मछलियों से भी ज्यादा होता है। स्क्वाड चिकन को तो लड़का एंड लड़की एंड विनर इज फिश।